हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में गाइस बात करेंगे चेन से रिलेटेड प्रॉब्लम की। मतलब चेन कब ख़राब होने लग जाती है और कब उसके टूटने के चांसेस बढ़ जाते हैं, तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा। और गाइस अभी गर्मी का टाइम चल रहा है, तो अपनी जो चेन रहती है गाइस वो बहुत जल्दी उसका ऑयल सूख जाता है, तो उसके लिए आपको बताऊँगा क्या करना है, ठीक है। और आप कैसे अपनी चेन को मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को देखिए पूरा लास्ट तक, आपको पूरा समझ में जाएगा गाइस, ठीक है। और आपको चैनल को सब्सक्राइब भी करना है कुछ इस टाइप की वीडियोस के लिए, क्योंकि मैं इसी टाइप की वीडियो डालता हूँ बाइक से रिलेटेड। और अगर कोई क्वेश्चन हो तो मुझे वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा, ठीक है। और इंस्टा पे भी आप कमेंट मतलब मुझे मैसेज कर सकते हो, ठीक है। तो वीडियो में स्टार्ट करता हूँ। हाँ, तो गाइस अपन बात कर रहे थे चेन की प्रॉब्लम के बारे में। तो गाइस अभी अपनी बाइक की चेन बहुत ज़्यादा नॉइज़ कर रही है, ठीक है। और ये नॉइज़ क्यों कर रही है इसका रीज़न बता देता हूँ। तो गाइस आप अभी अगर आप चेन को देखोगे ध्यान से यहाँ पे, तो ऊपर से देखोगे आप चेन हल्की हल्की लुब्रिकेट है, ठीक है। बाकी अगर आप यहाँ नीचे से देखोगे तो गाइस ये पूरी सूखी हुई है, और आपको यहाँ पे वीडियो में निशान भी दिख रहे होंगे, ठीक है। तो गाइस ये निशान जो होते हैं वो होते हैं ये इस पर जब अपनी चेन टकराती है, और ये टकराने के कारण ना गाइस नॉइज़ क्रिएट होती है, ठीक है। तो इसके लिए आपको क्या करना है ये मैं बताता हूँ। तो सबसे पहले गाइस आपको अपने फ्रंट वाले स्प्रॉकेट को देख लेना है। अगर वो ख़राब है तो उसको चेंज कर दो, ठीक है। और पीछे वाला तो देख लो आप, अभी बिल्कुल मेरी बाइक का सही है। वैसे इन बाइक्स में जो चेन स्प्रॉकेट के जो टीथ होते हैं इतने जल्दी ख़राब नहीं होते हैं, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इसके हेवी होते हैं, ठीक है। अगर आप चाहो तो इसको 40,000 किलोमीटर तक भी चेन स्प्रॉकेट को आप चला सकते हो, अगर जो कंपनी का जेन्युइन डला हुआ है, ठीक है। क्योंकि ये बहुत इसमें जो पार्ट्स होते हैं इन बाइक्स में हेवी होते हैं, इसमें चेन भी हेवी होती है और आपके क्या बोलते हैं चेन स्प्रॉकेट भी, मतलब जो ये होते हैं ना ये भी आपका बहुत हेवी होता है। तो गाइस अभी मैं आपको बताता हूँ चेन की नॉइज़। तो जो चेन की नॉइज़ है अभी अगर आपकी बाइक में आ रही है, आपकी बाइक में जैसे कि ये सब चीज़ें इधर की ठीक है, जैसे कि जो यहाँ पे एक अपनी बैरिंग होती है गाइस अंदर, अगर ये बैरिंग भी ठीक है और फिर भी अगर आपकी चेन आवाज़ कर रही है ना, तो एक बार तो आपको ना ये टायर को अच्छे से एक बार सेट करवा लो इससे। कई बार क्या होता है गाइस, ये आप देख रहे होगे इसमें, ये देख रहे होगे आपकी घिस चुके हैं, ठीक है। ये घिसने की वजह से क्या होता है, प्रॉपर कई बार अच्छे से अलाइनमेंट नहीं हो पाता है टायर का, ठीक है। जिस वजह से क्या होता है गाइस, थोड़ा सा अपना, जिससे मैं आपको समझाता हूँ। ये मेरा हाथ है और ये टायर हल्का सा टेढ़ा रहता है, ठीक है। तो थोड़ा बहुत भी अगर टेढ़ा रहेगा ना तो गाइस आपकी चेन नॉइज़ करेगी, ठीक है। तो इनको आपको एक बार दोनों तरफ से अच्छे से सेट करवा लेना है, ठीक है। और उसके बाद बताता हूँ मैं आपको क्या करना है, ठीक है। अभी आप देखोगे तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा चेन स्प्रॉकेट के कॉर्नरों में जहाँ टीथ है उसकी इधर साइड में आपको दिख रहा होगा मट्टी लगी हुई है, मट्टी और कीचड़। तो गाइस इसी कीचड़ और मट्टी को आपको साफ़ करना है, क्योंकि ये क्या करती है गाइस, जब आप बाइक को स्लो चलाते हो ना जब, तो ये फंसती है आपकी चेन स्प्रॉकेट में, ठीक है। जैसे कि ये जो आप चेन के अंदर जो ये देख रहे हो ना, इसके अंदर ये जो घूमते गोल गोल, ये आप देखोगे तो ये जो इसके अंदर कचरा फंस जाता है। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा जैसे कीचड़ टाइप का लगा, मतलब मट्टी है। मट्टी और थोड़ा ऑयल मार लो या चेन ल्यूब मार लो, इसके साथ में ना गाइस ये चिपक जाती है। और यहाँ पे आप देखोगे तो ये रबर की चीज़ें लगी हुई, ये रबर इसलिए लगी रहती है ताकि अपनी जो चेन है ये स्विंग आर्म पे ना टकराए, मतलब झूले पे ना टकराए, इसलिए लगी। तो इस पर ना गाइस मट्टियाँ लग जाती है, और आपको इस रबर के ऊपर जितनी मट्टी लगी है, ये जो ऊपर रबर रहती है नीचे, इसको आपको क्लीन करना है, ठीक है। ये क्लीन करने के बाद में आपकी गाड़ी में चेन की नॉइज़ बहुत कम हो जाएगी। फिर उसके बाद में आपको, जैसे अभी मेरी बाइक में क्या है ना गाइस, चेन लूज़ भी है, ठीक है। अभी आप देखोगे तो यहाँ से चेन सूखी है, लेकिन यहाँ से आप देखोगे तो इसमें कीचड़ मिट्टी चिपकी हुई है, ठीक है। तो यही, अगर आपको ऐसा लगता है कि मेरी चेन अभी लुब्रिकेट है तो आपकी सोच गलत है। अभी आपकी चेन लुब्रिकेट नहीं है, एक्चुअली क्या गाइस, ये कीचड़ और धूल मट्टी लगी हुई है, ठीक है। और ये लगती कैसे है, ये ऐसे आप देख लोगे यहाँ पे धूल मट्टी रेत सब पड़ी तो ये चिपक जाती है, तो इसको आपको क्लीन करना पड़ेगा। फिर उसके बाद आपकी चेन नॉइज़ करना बंद हो जाएगी और आपके गियर भी अच्छे से शिफ्ट होगा, ठीक है। और रही बात आपको चेन टाइट करवाना, जैसे कि अब ये चेन अब लूज़ हो चुकी है, इन गाड़ी में चेन इतनी लूज़ नहीं रहती है, इससे थोड़ी सी ज़्यादा ये टाइट होगी, ठीक है।
तो फिर क्या होता है, अगर ये ऐसे लूज़ रहती है तो चेन आवाज़ करती है। बाकी इसमें चेन टूटती उटती नहीं है, अगर आप सोचो कि ऐसा रास्ते चलते टूट जाए। लेकिन हाँ ये है कि कई बार आपकी गाड़ी तीसरे चौथे गियर में लोड नहीं लेगी, ठीक है। तो इसलिए आपको क्या करना है कि इसको मतलब तीसरे चौथे गियर में लोड का मतलब ये है कि कहीं एकदम से आपने गाड़ी रोक दी, हल्की सी स्लो हो गई, तो फिर आपको गियर डाउन करना पड़ेगा। तो ठीक है गाइस, तो आपको कैसी लगी वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर कोई क्वेश्चन हो तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा। बाकी आप मुझे इंस्टा पे फॉलो भी कर सकते हैं और यहाँ भी आप मैसेज भेज सकते हैं, ठीक है। तो ये चैन नॉइज़ भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि गर्मी में भी ये बहुत ज़्यादा आवाज़ करती है और ठंड में तो बारिश में तो करती है। लेकिन गर्मी में क्या होता है गाइस, आपका ऑयल बहुत जल्दी सूख जाता है चेन का, चाहे ऑयल हो चाहे चेन ल्यूब हो। तो इसके लिए आपको क्या करना है, बेहतरीन आप चेन ल्यूब अच्छे से करें और चेन को अच्छे से साफ़ कराते रहें। और अगर आप देख रहे हो ना, ये रोड देखो आप पहले, ठीक है। ये ऐसी रोड पर अगर आपकी बाइक चलेगी तो धूल मिट्टी ज़्यादा लगती है। तो अगर आप सोच रहे हो ना कि आपका चेन स्प्रॉकेट जल्दी क्यों ख़राब हो जाता है, तो अगर आपकी बाइक कुछ इस टाइप की रोडों पे चलती है, ये रोड तो नहीं बोल रहा हूँ मैं, थोड़ी जगह है कि ऐसी कहीं कहीं जगह रोड बेकार आ जाती है, तो इस वजह से आपके चेन स्प्रॉकेट जल्दी ख़राब हो जाते हैं और ब्रेक भी जल्दी ख़राब हो जाती है। क्योंकि ब्रेक पैडों में भी कई बार ये धूल मिट्टी गाइस घुस जाती है, उस वजह से चीज़ों को ख़राब कर देता है। तो आपको गाड़ी की क्लीनिंग करवानी है, को वॉश कराओ मतलब चेन को प्रेशर से। तो उसके बाद में आपको चेन को साफ़ करना बहुत ज़रूरी है और उसके बाद उसमें ल्यूब करना बहुत ज़रूरी है। वैसे प्रेशर से आपका चेन में जितना भी कचरा रहता है वो निकल जाता है पानी के प्रेशर से, क्योंकि जब आप गाड़ी धुलवाते तो इस पर भी पानी चला जाता है। लेकिन बस उसी के बाद जब थोड़ा सा पानी सूख जाए उसके बाद जस्ट आपको इसमें आपको चेन ल्यूब करवाना ज़रूरी है, करना ज़रूरी है। और अगर आप चेन ल्यूब नहीं करते हो तो आपका जो भी ऑयल है उससे उसको सही करें, ठीक है। नहीं तो कुछ नहीं है, जंग लग जाता है, ठीक है। ऐसे इतना इफेक्ट नहीं पड़ता है, पर धीरे धीरे इफेक्ट पड़ जाता है चेनों को। और जब अगर आपकी बाइक की चेन स्प्रॉकेट पुराना हो गया तो थोड़ा सा ज़्यादा इसमें ध्यान देना पड़ता है। और इन बाइक्स में ये थोड़ा सा गाइस रिस्की हो जाता है। इसकी मतलब जो ये बाइक्स होती है इसमें आपका चेन स्प्रॉकेट सही होना चाहिए, क्योंकि ये आप ये बाइकों को हमेशा हाई स्पीड पे चलाते हो, लाइक 100, 120, 130, 148 तक तो ये आराम से आती है मेरी बाइक। आप लोग की कितनी आती है वो कमेंट करके मुझे बताना, AS200 और NS200, ठीक है, वो भी BS3, ठीक है गाइस। तो गाइस मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। जब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और मुझे कोई अगर आपको दिक्कत आती तो मुझे इंस्टा पे मैसेज कर दीजिएगा, ये इंस्टा ID है, ठीक है। बाकी मैं मिलता हूँ फिर से आपको नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।